से शहज़ादे हो गए दीवाने, तेरी हर अदा दे आरोग लेने। आज हार्ड डे है। 2-4 दिन बहुत अच्छा मौसम रहा, लेकिन आज हार्ड डे हो गए दीवाने, तेरी हर अदा दे। जिथे लोड़ पोवी, जिथे लोड़ पोवी, ताबेदार रासू। सारी जिंदगी असां तेरे यार रासू। सारी जिंदगी असां सारी जिंदगी तेरे यार रासू। हारो गिलानी हासे शयादे हो गए दीवाने, तेरी हर अदा दे। क्षण दा पल्लो मुँह तू हटा चा, क्षण दा पल्लो मुँह तू हटा चा। यारी न लावें हंस के भुला चा, यारी न लावें हंस के भुला चा। हारो गिलानी हासे शहज़ादे, हारो गिलानी हासे शहज़ादे हो गए दीवाने, तेरी हर अदा दे। हो गए दीवाने, तेरी हर अदा दे। आज हॉट वेदर है, चमकीली धूप निकली हुई है। तकरीबन शाम के 7 बज गए, लेकर अभी तक चमकीली धूप है। आज बच्चे फिर आइसक्रीम खाने की जिद कर रहे हैं, आइसक्रीम खाने के लिए जा हैं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।